देखो भाई, स्टीयरिंग चेंज खोल लिया था, इस सेकंड हैंड डाल लिया है। 18 वोल्ट की व्यवस्था है वायरिंग। ये सारे बोल्ट टाइट कर दिएगा, चेसी के भी इसके हैंड लगा देंगे। हैंड लगा के अंदर से इसका क्रोस डाल देंगे, ये क्रोस अंदर का ये डाल देंगे। गाड़ी हो जाएगी बिल्कुल सेट, फिर को आ जाओगी ना कोई दिक्कत। ये डाल दिया क्रॉस, गाड़ी होगी सेट, अब कोई दिक्कत नहीं गाड़ी में।